નવસારીના તપોવન સંસ્કાર ધામમાં અભ્યાસ કરતા તેર વર્ષીય મેઘજૈનનું હૃદયરોગના હુમલાથી કરુણ મોત થયું છે મૂળ મહારાષ્ટ્રના સહાદાનો વતની મેઘ છેલ્લા 3 વર્ષથી તપોવન સંસ્કાર ધામમાં રહીને અભ્યાસ કરતો હતો ગઈકાલે સવારે તેને છાતીમાં દુખાવો ઉપડતા તાત્કાલિક નજીકની ખાનગી હોસ્પિટલમાં ખસેડવામાં આવ્યો હતો પરંતુ સારવાર મળે તે પૂર્વે જ તેનું નિધન થયું હતું મેઘના આકસ્મિક મોતથી તપોવન સંસ્કાર ધામ તેમજ તેના પરિવારજનોમાં શોકનો માહોલ છવાઈ ગયો છે આ અંગે નવસારી ગ્રામ્ય પોલીસે અકસ્માત મોતનો ગુનો નોંધી વધુ તપાસ હાથ ધરી છે અમારા સંસ્થા चौंतीस साल पुरानी है और हम यहाँ पे बच्चे साढ़े तीन सौ बच्चे संस्करण प्लस एजुकेशन ले रहे हैं और कल की घटना जो हुई उसमें बच्चे को अचानक इसमें दर्द हुआ चेस्ट पेन हुआ और हम अस्पताल में लेके जाने की कोशिश की लेकिन बच्चा बीच में ही उसका ध्यान हो गया ये हम लोग को बच्चे को हमारे सब एक्टर और हमारे सब हैं और का सब उनको बच्चे को केयर करते हैं पूरा उनको खाने से एक्टिविटीज़ में हर जगह उनके साथ में रहते हैं जहाँ खाना खाने जाए उनका क्या दवा चल रही है वो सब दवा भी उनको सब देते हैं ट्रीटमेंट करते हैं टाइम टाइम पर मे सचिन भाई जैन वो लोग आके वो लोग थोड़ा हमारे कर्मचारी को थोड़ा मारे पीटे और सब एक ही हैं हम लोग पुलिस चौकी में कल गए थे हम लोग मेरा एक ही है लेकिन उन लोगों ने भी एक किया है तो हमारा सब इन्वेस्टेशन चालू है पुलिस चौकी में पोस्टमार्टम हो गया वहाँ पे भी रिपोर्ट आएगा तो मालूम पड़ेगा क्या है लेकिन पोस्टमार्टम जो जो उन्होंने बोला तो बोला हार्ट की वजह से हार्ट अटैक आने की वजह से उसका बच्चे का देहांत हुआ है देहांत तो रास्ते में हुआ था